Well, it's indeed an honor for us to have Sri Gangwar ji with amongst us. May I request you to kindly give a big round of applause for the Honorable Minister. Thank you so much, sir, for kindly joining us. May I request President FICCI to present a planter to the Honorable Minister. Thank you, President. To formally welcome the Honorable Minister, may I request President FICCI to deliver his formal welcome address, sir. Shri Santosh Kumar Gangwar ji, Honorable Minister of State, Independent Charge for Labor and Employment. Mr. Rituraj Sinha, Chair, FICCI, Private Security Industry Committee and Group Managing Director, SIS India Limited. Ms. Manjari Johar, Advisor, FICCI Committee on Private Security Industry. Friends from the media, industry and government. To achieve the objective of becoming a $5 trillion economy by 2024-25, as laid down by the Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi, India needs to sustain a much higher GDP growth rate. However, the current growth rate is not encouraging, and subsequently the employment generation prospects are also adversely impacted. Generation of adequate and high quality job persists as one of the biggest challenges at hand. Even though new age sectors like e-commerce, aggregator service providers have created jobs, these are not adequate. Also, the latest data reveals continued over-dependence on the farm sector for employment. I'm happy to note that the Indian private sector industry, private security industry, has expanded at a CAGR of around 20% by adding new players in the field as well as scaling their operational capabilities. In fact, PSI is amongst the top five employment-generating sectors in the country, employing over 5 million security workers, majorly with rural background and economic weaker sections of the society. Other than job creation, this sector is also one of the biggest contributors of GST and Provident Fund to the Exchequer. Indian security, private security market is anticipated to be around 1.5 lakh crores by 2022. With this anticipated growth of the industry, the employment opportunities are tremendous. Since a lot of the workforce employed is in the unorganized sector, the potential for skilling is evident. Skill development, especially recognition of prior learning, reskilling and upskilling are key issues, and therefore investment in human capital is vital in preparing this industry to take on greater responsibilities. Given the backdrop of job creation in the economy, I would like to highlight some of the areas where government and industry could focus. One, cost of doing business. At present, the cost of doing business in India is quite high and needs to be brought down by investing heavily in building infrastructure and easing regulatory compliances. In fact, FICCI has been reiterating that adequate availability of affordable capital is of utmost importance for triggering the investment cycle once again. Regulatory reforms. Compliance burden on industry oblique firms needs to reduce. Issues related to presence of multiple regulators for one sector, leading to a mix of over-regulation, under-regulation, confused regulation, overlapping jurisdiction continue to persist. Labor reforms. Undertaking labor reforms are the most important component for increasing the number of jobs. India is a labor surplus country, and adequate measures are required to generate human capital and reap the benefits of demographic dividend. A complete overhaul of archaic labor laws needed to be paired with better skill development avenues, especially to those who are freshly joining the workforce. In fact, in addition to the measures on improving skills and general laws governing the labor market, FICCI has also suggested setting up a framework for robust employment statistics to effectively measure employment in the country sector-wise. Specific sectoral packages introducing special incentives for the sectors with employment-generating potential was one of the major suggestions from FICCI for the new government. Measures proposed by FICCI include developing rental housing for workers alongside industrial areas, setting up SEZs with subsidized land allotment,
and creation of incubation centers of plug-and-play units where facilities can be provided at nominal rents for initial years to eligible young entrepreneurs. I am sure the government is already looking into these areas, which we are ready to, and FICCI is ready to support any step that is required in the implementation. Thank you. Thank you, Mr. President, for setting the context in context of the private security with the Labour Ministry. Now, going forward, may I request Mr. Rituraj Sinha, Chair of FICCI Private FICCI Committee on Private Security Industry, to deliver his theme address. Respected dais, ladies and gentlemen, friends from media, it is my proud privilege to welcome Honorable Labour Minister, Government of India, Shri Santosh Gangwar ji, amongst us today. Sir, hum aapke bahut aabhari hain. Mujhe pata hai ki aaj aapko Japan jana hai G20 ki summit ke liye. मैं गया था सर के पास इनवाइट करने के लिए वैलिडिक्ट्री फंक्शन के लिए जो शाम को 4 बजे से था. ही हैज़ अ फ्लाइट टू कैच इन द इवनिंग, ही कुड नॉट मेक इट, बट आई एम सो ऑनर्ड एंड आई मस्ट शेयर विथ ऑल ऑफ यू कि जब सर को बताया कि सर हमारे सेक्टर में 70 लाख लोग काम करते हैं और हम ऑर्गेनाइज सेक्टर में लोएस्ट अनप्रिविलेज सोसाइटी से जो लोग हैं उनको स्किल डेवलपमेंट करके ऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब्स प्रोवाइड करते हैं, तो हमारे माननीय लेबर मंत्री जी ने अपना स्केड्यूल पूरा चेंज करके आज ही 11 बजे आने के लिए हमको समय दिया. हम इनके बहुत आभारी हैं. माननीय संतोष गंगवार जी सरकार में एक बहुत पुराना चेहरा है, हम सभी को अनुभव रहा है उनके बारे में देखने का, जानने का, पढ़ने का, लेकिन कई ऐसे पहलू हैं जो शायद सब उससे ध्यान में, सबके ध्यान में नहीं रहेगा. मैं कुछ दो शब्द उसके बारे में कहना चाहूँगा. कम लोग जानते हैं कि माननीय संतोष गंगवार जी पहली बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट 1989 में बने थे. 1989. टुडे ही इज on his 8th term as member of parliament. 8 bar successfully member of parliament rahe hain aur shayad current parliament mein longest serving member of parliament bhi hain. Santosh Gangwar ji 1999 mein pehli bar kendriya mantri bane, aaj se 20 saal pehle, aur bhartiya janata party aur nda ki har ek sarkar mein मंत्री पद का दायित्व इनके पास रहा है. पहले ऑयल एंड गैस सेक्टर के मंत्री रहे हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के भी मंत्री रहे हैं, टेक्सटाइल जैसे बड़े एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग सेक्टर के मंत्री रहे हैं, और आज प्राइम मिनिस्टर मोदी के एम्बिशियस $5 ट्रिलियन इकोनॉमी का जो लक्ष्य है उस लक्ष्य को साधने के लिए लेबर रिफॉर्म को लीड करते हुए हमारे श्रम मंत्री के रूप में आज माननीय संतोष गंगवार जी हमारे बीच हैं. मैं एक बार फिर चाहूँगा कि हम लोग सब मिलकर संतोष गंगवार जी को कोड ऑन वेजेस लेजिस्लेट कराने के लिए इस उपलक्ष में उनका जोरदार तालियों से एक बार स्वागत करें. सर, हमारे सेक्टर में 70 लाख कर्मचारी हैं जैसे मैंने बताया, लेकिन उससे ज़्यादा शायद ये ज़रूरी है कि ये सेक्टर लैंडलेस लेबर जो गांव में है किसान, उसको स्किल डेवलपमेंट से सर्टिफाई करा के और ऑर्गेनाइज सेक्टर की जॉब की श्रेणी में लाता है जहां उसको मिनिमम वेज, पीएफ, ईएसआई, ऐसी कई सारी सुविधाएं मिलती हैं. सही मायने में ये सेक्टर एक ब्रिज है बिटवीन अनएम्प्लॉयड यूथ एंड ऑर्गेनाइज वर्कफोर्स. वी आर वेरी हैप्पी कि आज आप हमारे बीच हैं. सेक्टर में लेबर रिफॉर्म्स को लेके काफ़ी सारे क्वेश्चंस दिल और दिमाग में है, और आपका यहाँ पे आज हमारे बीच आना हमको आश्वस्त करता है कि ये सेक्टर कहीं ना कहीं आपके बड़े वर्कलोड में एक छोटी सी प्राथमिकता रखता है, और उसी से हमको बहुत संतोष है कि आगे हमारी समस्याओं का निदान समय पर होता रहेगा. एक बार पुनः आपका फिर से स्वागत करता हूँ
धन्यवाद. Thank you, Mr. Ritrasana. You highlighted some of the tasks that this particular sector is undertaking, from skilling of the landless labor and bringing them into the mainstream. So this indeed is an important sector and one of the highest employment generator. And it's an honor to have the Honorable Labor Minister with us. With these words, may I request Shri Santosh Gangwarji to deliver his keynote address. मित्रों, यहाँ मंच पर उपस्थित प्रेसिडेंट फिक्की श्री संदीप सोमानी जी, अभी हम सुन रहे थे ऋतुराज सिन्हा जी को, और मंच पर उपस्थित मिस मंजरी जी और सुमित गुप्ता जी, और उपस्थित सभी भाइयों और बहनों, अभी सरकार की कितनी रुचि है सारी बातों में, अभी हमारे पूर्व में आदरणीय श्री पीयूष गोयल जी आपसे बात करके गए थे, जिनको आना था उनकी व्यस्तताएं हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं, पर देश को सही विकास की दिशा मिले, आदरणीय प्रधानमंत्री जी और आदरणीय अमित शाह जी की रुचि का विषय रहता है, इसलिए श्री पीयूष गोयल जी को उन्होंने यहाँ पर आपके बीच में भेजा, क्योंकि वास्तव में अब आवश्यकता ये है कि देश को हम कैसे अच्छी गति दें. और जैसे यहाँ पर हम सब लोग $5 trillion की इकोनॉमी की बात करते हैं, तो हमारा सोच कैसा है हर तरफ से सबकी समझ में आएगा, और देश के हर हिस्से की हम लोग चिंता कर रहे हैं और देश की प्रगति और तरक्की की बात कर रहे हैं. तो यहाँ पर उपस्थित सभी भाइयों बहनों, एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूँ. और वास्तव में एक शब्द की जो व्याख्या आदरणीय प्रधानमंत्री ने की, वो सबकी समझ में आ रहा है कि चौकीदार शब्द का क्या अर्थ होता है, वो फिर चाहे छोटे सेक्टर की बात हो चाहे फिर बड़े से बड़े सेक्टर की बात हो, और हमको उसी रूप में काम करना है. और मैं ऐसा महसूस करता हूँ, पूरा देश और पूरे देशवासी 125 करोड़ से अधिक लोग अब इस शब्द की व्याख्या को अच्छी तरीके से समझ गए हैं कि वास्तव में हर क्षेत्र में इस शब्द का क्या अर्थ है और इसकी क्या व्याख्या है और कैसे हम काम करें. और हम इसी जिम्मेदारी के साथ देश के अंदर काम कर रहे हैं, और हमारे लिए इसका अर्थ नहीं है कि अब हम इतने हमने 70 वर्षों में क्या किया, पर मुझे ध्यान है कि शुरुआत में प्रधानमंत्री जी ने ये कहा था कि एक और एक दो नहीं होते हैं, एक और एक 11 होते हैं, और उसी रफ्तार के साथ हम लोग काम करना चाहते हैं कि देश को सही दिशा में ले जाकर आगे बढ़ने का काम करें, कैसे हम सारी समस्याओं का हल करें और इस हिसाब से कैसे आज करें. तो मैं यहाँ पर जिस प्रकार से आप लोग प्राइवेट सिक्योरिटी इंडस्ट्री कॉन्क्लेव की आप लोग चर्चा यहाँ पर कर रहे हैं, तो मुझको अच्छा लग रहा है कि वास्तव में समाज के हर क्षेत्र की मिलकर हम लोग चिंता कर रहे हैं और उसके हिसाब से हम लोग आगे बढ़कर काम कर रहे हैं. और रोजगार तो हर तरफ दिखाई देता है, जब पूरे विश्व के परिदृश्य पर बात करते हैं तो सब लोग सवाल करते हैं रोजगार का, और फिर हमसे सवाल करते हैं कि साहब रोजगार नहीं बढ़ रहे हैं, और हमसे एक सवाल और ज़्यादा करते हैं, वो करते हैं कि आपने महिलाओं के बारे में जो चिंता की है, अब महिलाओं के अंदर रोजगार की दिशा कम होती जा रही है. हमने कहा ऐसा नहीं है, हमारी सोच महिलाओं की चिंता की भी है और हमारी सोच सबको रोजगार देने की बात भी है. और हम जिस जब $5 trillion की इकोनॉमी की बात करते हैं तो रोजगार उसका एक हिस्सा है, उसके साथ जुड़ा हुआ एक अच्छा क्षेत्र है. और वास्तव में कुछ बातें समझ में आती हैं, और प्राइवेट सिक्योरिटी इंडस्ट्री का जो क्षेत्र है हम सबको समझ में आता है इसमें कितने सारे लोग काम करते हैं, और हम जब देखते हैं तो हमें लगता है कि काम करने की दिशा क्या है, कैसे सब लोग काम करते हैं. मैं स्वयं भी एक छोटी अर्बन बैंक चलाता हूं, तो मैं
वहाँ पर जब मैं देखता हूँ कि किस प्रकार से प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड लोग काम करते हैं, कभी कभी हम जाकर बात कर लेते हैं, क्योंकि ये बात सही है कि हमारे उस बैंक में, वैसे ये बात अलग है कि हमारी बैंक उत्तर प्रदेश के कोऑपरेटिव क्षेत्र के बैंकों में सबसे अच्छी बैंक है, और हमको लोग तारीफ भी करते हैं, कहते हैं अपनी संख्या बढ़ाओ, क्योंकि हमारा NPA शून्य है जिस ढंग से हम काम करते हैं, और सबको समझ में आता है किस ढंग से हम काम कर रहे हैं। मैं आप लोगों को इनवाइट करता हूं, कोई बरेली के आसपास के हों, आप देख कर जाएँ, सारी बड़ी बैंकें हमारी बैंक से मुकाबला करते हैं कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंक की क्या स्थिति है और कैसे काम कर रही है। हम 365 दिन खोलते हैं अपनी बैंक को, और ये सबकी समझ में आता है कि हम सारी बड़ी बैंकों से मुकाबला करते हैं, और हमें इस बात का फख्र है कि हमें केवल 20 वर्ष हुए हैं बैंक चलाते हुए। जो भी सरकारें रहीं, सबको लगा कि ये बैंक ये चलाते हैं तो सबने सहयोग करा। ये मैं इतनी बात इसलिए कह रहा हूँ, अगर हम काम करना चाहें तो काम करने को दिशा भी मिलती है और गति भी मिलती है, और कैसे हम सही ढंग से काम कर सकें ये बात समझ में भी आती है। तो मैं आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद देना चाहूँगा कि जिस प्रकार के दौर में हमारा देश चल रहा है, देश की समस्याएं तो हम लोग हल कर रहे हैं, अब मुख्य बात वही है जो आप सबसे जुड़ा हुआ है। आने वाले वर्षों में आप तलाश करोगे कि देश के अंदर ऐसी कौन सी मुख्य समस्या रहेगी जिसको हल नहीं किया जा रहा है। प्रधानमंत्री की सोच में सारी समस्या है, और प्रधानमंत्री उसी चौकीदार के रूप में काम कर रहे हैं कि जो हर चीज़ की चिंता कर रहा है कि आप सब लोग आराम से रहें और आपको शिकायत का मौका ना मिले। तो मैं वास्तव में जिस प्रकार से यहाँ पर हम लोग काम कर रहे हैं, चाहे फिर कौशल विकास की बात हो, क्योंकि पहली बार, क्योंकि जब हम पहले लोग हमसे कहते थे कि आपके देश के अंदर इंजीनियर्स तो बहुत हैं पर टेक्निकल हेड नहीं है, तो एक मंत्रालय हम लोगों ने खोल दिया कि भाई कौशल विकास का मंत्रालय काम करे। ये हो सकता है आपको लगे कि अभी कौशल विकास मंत्रालय उस स्वरूप में काम नहीं कर रहा है, पर अब कौशल विकास मंत्रालय को दिशा भी मिल रही है और गति भी मिल रही है, और उसके हिसाब से हम लोग काम कर रहे हैं। मैं यहाँ पर कोई बहुत सारी बात कहने आपके बीच में नहीं आया हूँ, पूरे दुनिया के अंदर चर्चा है कि कैसे इस दौर से दुनिया पार पाएगी कि हम रोज़गार के अवसर उपलब्ध नहीं करवा पा रहे हैं, पर हमें लगता है कि लोग हमसे बात करते हैं कि आप बात बहुत सारी करते हैं, तो हम कहते हैं कि आप दुनिया के हर दृश्य का स्वरूप देख लें, चीन के अंदर रोज़गार और बेरोज़गारी क्या स्थिति सबकी समझ में आ रहा है, पर हम इससे ऊपर हटकर बात कर रहे हैं और सबकी समझ में आ रहा है, और उसी दिशा में हम लोग मिलकर बात कर रहे हैं। हमें ध्यान है कि इस सोच के साथ श्री अटल जी की सरकार भी सही सक्रिय थी, और हम सबकी जानकारी में है कि द्वितीय श्रम कानून के तहत जो अटल जी की सरकार के समय तय हुआ था कि श्रम कानूनों में संशोधन किया जाए, और 2003 और 2004 में तय हुआ कि हम जो श्रम कानून 45 हैं इनको 4 या 5 कोर्ट्स में बदला जाए, पर दुर्भाग्य है कि 10 वर्षों तक जो सरकार रही उसने इस ओर ध्यान नहीं दिया। हमारी सरकार जैसी आई हमने इस ओर ध्यान दिया, और फिर 2014 में आते आते कैसे इन श्रम कानून 4 और 5 किए जाएं, इसकी जब हम लोगों ने मिलकर चिंता की तो उसको एक सही दिशा और गति देने का काम किया। पर एक दिक्कत है, लोग हमसे कहते हैं कि 4 साल कैसे लग गए, 5 साल के बाद आप आए हैं। श्रम कानूनों में कोई भी अगर परिवर्तन करना होता है तो पहले मजदूर संगठनों से बात करना होता है, और जिनकी संख्या कम से कम 13 है जिनको हम बुलाते हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आप सब लोग कि श्रमिकों से जब बात करते हैं तो कैसे उनको संतुष्ट करते होंगे, और फिर उसके बाद सभी राज्य सरकारों से बात करना, और फिर तीसरा इसमें जो मुख्य हिस्सा होता है वो आप लोगों को आता है कि हम एम्प्लॉयर्स को संतुष्ट करें। तो एम्प्लॉयर्स और स्टेट गवर्नमेंट्स इस ट्राइपार्टाइट संगठन के बाद कोई भी कानून हम लाने का काम कर सकते हैं। तो हमको प्रसन्नता है कि एक पहला श्रम कानून हमने कोड ऑन वेजेस पास किया है, पर अगले श्रम कानूनों में आप सबकी बहुत ज़रूरत है। हमको ऑक्यूपेशनल सेफ्टी का जो विषय है और काम करने का जो तौर तरीका है, अभी दूसरा श्रम कानून हम लोगों ने अभी एक चर्चा के लिए डाल दिया है, और स्टैंडिंग कमेटी में उसकी चर्चा होगी। मैं आप सब लोगों को इसके लिए निमंत्रित करता हूँ, आप उसको देख लें, क्योंकि जब लोग हमसे कहते हैं अभी तो आप लोग केवल
8 करोड़ लोगों को ही सारी सुविधाएं दे रहे थे और अब 50 करोड़ को दे रहे हैं, एक उनके लिए मिनिमम बेस तय कर रहे हैं। हमें ध्यान है कि जब हम चर्चा में आए तो पता चला कि डेली वेज भी 50 रुपये से 150 रुपये के बीच में देश के अंदर वेरी करता है, और ये भी तय नहीं होता है कि वेज एक महीने बाद मिले, 2 महीने बाद मिले, 3 महीने बाद मिले, इसका कोई टाइम तय नहीं है। आज देश के अंदर 50 करोड़ लोगों को हम एक वेतन देने की बात करें और महीने या 15 दिन या 1 सप्ताह की 1 तारीख को देने की बात करें, ये अपने आप में बड़ा कदम है। और उसके हिसाब से जो हमने फैसला लिया, और हमको इस बात की प्रसन्नता है, लोकसभा के अंदर सारे दलों ने हमारे लिए सहमति व्यक्त करी और सबने हमारे इस श्रम कानून को पास करने का काम किया। अब आगे वाले कानूनों में हमें आपकी एक अधिक ज़रूरत है कि कैसे हम मिलकर काम करें और किस ढंग से सही स्वरूप में काम करें। हम लोगों ने प्रावधान किया है कि नेशनल मिनिमम फ्लोर वेज तय किया जाए, इससे कम वेज ना दिया जाए। राज्य सरकार को इस बात के लिए अधिकृत किया है, क्योंकि हमें ध्यान है कि दिल्ली में अगर मिनिमम वेज 1800 रुपये है तो कई पूर्वोत्तर राज्यों के राज्य ऐसे हैं कि जहाँ पर मिनिमम वेज, जैसा मैंने पहले कहा, 50 से 150 रुपये के बीच में है। पर अब हम इसको एक व्यवस्थित करना चाहते हैं और उसके हिसाब से हम सब लोग काम कर रहे हैं कि किस ढंग से हम बात करें। और ये बात सही है कि श्रमिकों को एक सही सुरक्षा और काम करने की परिस्थिति सही मिले, इसके हिसाब से काम करें। दूसरा बिल हमारा इससे ही जुड़ा हुआ है, इससे ही संबंधित है। तो मैं ऐसा महसूस करता हूँ कि जिस ढंग से दुनिया के अंदर सारे श्रम कानूनों के बारे में लोग राय रख रहे हैं, हम उसी हिसाब से आगे बढ़ने का काम कर रहे हैं, और कैसे सही ढंग से हम काम करें इसके स्वरूप को एक सही दिशा में ले जाने के लिए हम लोग काम कर रहे हैं। और ये बात सही है कि आदरणीय प्रधानमंत्री हर समाज के हर व्यक्ति की चिंता कर रहे हैं, बिल्कुल कमज़ोर से कमज़ोर तबके की भी, और हर स्वरूप में काम करते हैं और ऐसी योजनाएँ लेकर आ रहे हैं जिसकी कल्पना से बाहर की बात है। अब जब हम ये कहते हैं कि कोई छोटा व्यापारी जिसका व्यापार 1.5 करोड़ से कम का है उसको भी हम पेंशन देना चाहते हैं तो लोग चर्चा नहीं करते। मैं अभी मजदूरों की बात नहीं कर रहा हूँ, तो प्रधानमंत्री 1.5 करोड़ से कम बिजनेस वाले, टर्नओवर वाले व्यापारी को भी 3000 रुपये मासिक पेंशन देना चाहते हैं और उसकी योजना शुरू कर रहे हैं, जल्दी ही इस योजना शुरू कर रहे हैं। जो मजदूरों के लिए हमने शुरू करी है, अब वो सबके लिए हम शुरू करने का चाहते हैं कि देश का कोई व्यक्ति इससे वंचित ना रहे, इससे अलग ना रहे, दूर ना रहे। और उसमें योगदान उसे कितना होगा कि देना पड़ेगा, 50 रुपये से 200 रुपये प्रतिमाह के बीच में। ये बिल्कुल एक ऐसा व्यवस्थित करा है कि लोग आश्चर्य करते हैं, ऐसा कैसे कर रहे हैं। और पहली बार ऐसा है कि सरकार कह रही है कि जितना मजदूर देगा या छोटा व्यापारी देगा उतना ही धन सरकार देने का काम करेगी, और हम उसी हिसाब से काम कर रहे हैं और एक सही स्वरूप में आगे बढ़ने की दिशा में चलने का भी काम कर रहे हैं। और मैं इतना ही कह सकता हूं कि सरकार की सोच समाज में हर तरफ है, और समाज के हर हिस्से को कैसे हम एक सही ढंग से ले जाने का काम कर सकें, ये हमारी चिंता की बात है। तो मैं मित्रों, इस प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्री के लिए मुझको मैं जब जानकारी की तो मुझे पता चला कि एक प्राइवेट सिक्योरिटी एक्ट भी आया हुआ है, और हम इसके हिसाब से काम कर रहे हैं कि सिक्योरिटी गार्ड्स और स्किल वर्कर्स की को स्किल वर्कर्स की श्रेणी में रखकर और कैसे आगे आगे बढ़े और न्यूनतम मजदूरी की दर में इनकी बढ़ोतरी हम सबकी समझ में आ रहा है। और मैं इतना ही कह सकता हूँ कि इनको जो स्किल ट्रेनिंग मिल रही है, सारी बातें मिल रही हैं, ये सब समझ में आ रहा है। तो मैं इतना ही कह सकता हूँ कि मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस, इसके हिसाब से हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं, और सबको समझ में आ रहा है कि अब कोई भी क्षेत्र समाज का छूटेगा नहीं कि जिसको हम अपनी परिधि से अलग कर दें या दूर कर दें और जिसकी हम लोग मिलकर चिंता न कर सकें। हमारी जिम्मेदारी है कि जिस ढंग से हम काम करें, अब हमारा लेबर इंस्पेक्टर केवल इंस्पेक्टर का काम नहीं करेगा, हमने तय किया है कि वो फैसिलिटेटर का काम करेगा। और हमने ये भी तय किया है कि कहीं कोई जाएगा भी तो 48 आवर्स के अंदर उसको अपनी इंस्पेक्शन रिपोर्ट वेबसाइट पर डालनी पड़ेगी। ये इसलिए तय कर रहे हैं कि किसी को शिकायत का मौका ना मिले, कि हमारा जो इंस्पेक्टर जाएगा वो खाली इंस्पेक्शन करने नहीं जाएगा, वो सलाह भी देगा, सुझाव भी देगा और कैसे आप काम करें ये भी बताएगा, और अगर कोई कमी है तो 48 आवर्स में बताने का काम भी करेगा।
ये सारे परिवर्तन करने के हिसाब से हम लोग आगे बढ़ने का काम कर रहे हैं। मैं इतना ही कह सकता हूं कि इस समय जो कोर्ट्स में परिवर्तन का करने का हम काम कर रहे हैं, जैसा दूसरा कोर्ट जो है अब हमने वेबसाइट पर डाल दिया है, मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप लोग हमारे दूसरे कोर्ट के बारे में जानकारी करें, क्योंकि अभी एक परसों ही सारे मजदूर संगठन और बाकी अन्य लोग आए थे हमसे मिलने, और ख़ास तौर से पत्रकार लोगों ने अपनी समस्या रखी थी। हमने उनको ये कहा कि आप इसको देख लीजिए, उसके बाद फिर हमको सलाह दीजिए, और हम सबको बुलाएंगे और बुलाकर बात करेंगे कि आप इसमें सुझाव दीजिए और कैसे हम एक पारदर्शी जवाब दें, एक व्यवस्था कर सके और लोगों को लगे कि हम एक सही स्वरूप में मिलकर काम कर रहे हैं। ये बात सही है कि हमारा ध्येय है कि ईज़ ऑफ कंप्लायंस, ताकि हम ईज़ ऑफ लिविंग को एक सही स्वरूप दे सकें। तो मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आज आवश्यकता ये है कि देश के वातावरण को सही स्वरूप से ले जाने का काम करें, और जैसा मैं अभी यहाँ पर कह रहा था कि हम जब मानते हैं कि देश के अंदर 50 करोड़ के आसपास मजदूर हैं, तो अंदाज़ा हम लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी जनसंख्या को हम देख रहे हैं। 50 करोड़ का मतलब ये हो गया कि 100 करोड़ से ऊपर लोगों की हम लोग चिंता कर रहे हैं, यानी देश की 3/4 आबादी हमारे परिधि में आती है और हम उसकी चिंता कर रहे हैं। उसे शिकायत का मौका न मिले, ये प्रधानमंत्री जी की रुचि है, और उसी के हिसाब से हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं, और आप वे सब लोग मौजूद हैं जो इसको एक सही दिशा और गति देने का काम कर सकते हैं। तो मैं मित्रों आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करूंगा कि मैं शाम को आपने बुलाया था, मैं शाम को नहीं आ पाया। मैंने कहा मैं अभी आपके बीच में आकर कुछ आपकी बात सुनूंगा, पर मैं इतना कह सकता हूं कि आप लोग जो भी चर्चा करें, एक सप्ताह के बाद कभी भी आप हमारे पास आइए और एक विस्तृत हमारे और हमारे विभाग के अधिकारियों के साथ बैठकर बातचीत करिए। निश्चित रूप से जो आपके सुझाव रहेंगे, जिस प्रकार के नए कानून हम बनाने जा रहे हैं, उसमें जो आपको परिवर्तन नज़र आता है कि ये परिवर्तन होना चाहिए, हम उस परिवर्तन को भी करेंगे, और आपको लगेगा कि एक सही दिशा में देश चल रहा है और देश इन बातों को कैसे हल करेगा इसके हिसाब से काम कर रहा है। तो मैं अधिक न बोलते हुए आप सबका बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हुए कि आपने मुझे यहाँ पर बुलाया, अपने बीच में 2 मिनट बोलने का मौका दिया, पर मेरा आग्रह है एक सप्ताह के बाद हम आपके कुछ साथियों को बुलाकर बैठकर बात करेंगे, और फिर जो भी आपको सुझाव होंगे, क्योंकि वास्तव में अब कानूनों में जो परिवर्तन हम लोग कर रहे हैं और ये दूसरा कानून जो आ रहा है, इसमें आपकी आवश्यकता है कि आप उसको देख लें और देखकर अपने सुझावों से हम अवगत कराने का काम करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हाईलाइटिंग द काइंड ऑफ अमेजिंग वर्क विच इज़ हैपनिंग इन द मिनिस्ट्री अंडर योर एबल गाइडेंस, एंड ऑल्सो फॉर इन्वाइटिंग इंडस्ट्री टू बी पार्ट ऑफ द प्रोसेस ऑफ द सेकेंड बिल विच यू जस्ट मेंशन, एंड ऑन बिहाफ ऑफ FICCI वी विल अश्योर यू दैट वील डेफिनेटली कम बैक टू यू विद आर सजेशंस एंड पॉइंटर्स। एंड गोइंग फॉरवर्ड नाउ मे आई रिक्वेस्ट मिस मंजरी जारूहार एडवाइजर प्राइवेट सिक्योरिटी इंडस्ट्री कमिटी ऑफ FICCI टू डिलीवर हर क्लोजिंग एड्रेस। Shri Santosh Gangwar, Honorable Minister of State for Labour and Employment, Government of India, Mr. Sandeep Somani, President FICCI, Mr. Rituraj Sinha, Chair FICCI Committee on Private Security Industry, Mr. Sumit Gupta, Director FICCI, my former colleagues from the law enforcement agencies, friends from industry and media, we are indeed very grateful for Shri Santosh Kumar Gangwar ji for coming today to address this gathering. He had, as we already know, he had a very important program in the evening, but he rescheduled his program to be with us. And whatever he has spoken today and whatever assurances he has given to us, it is extremely heartening, very, very encouraging for the industry. He has talked about ensuring minimum wages, improving the quality of the labor force, that the 3/4 of the country's labor force he is looking after. And there are many regulations in the pipeline which are soon to be brought forward. I also am grateful to him for inviting us to discuss the problems of this ministry before they finalize the regulatory law which they are bringing for the labor industry. This will be a very, very good step for us and for this private security industry, because we hire the largest number of people in this sector.
I would like to thank all the persons on the stage for coming today, and also all the media, plus all the members of the private security industry who have found time to be with us. Thank you very much for your presence. We look forward to a meaningful dialogue in the rest of the day. Thank you. Thank you, ma'am. With these words, so we come to the conclusion of the plenary session with the Honorable Minister. Thank you once again, Honorable Minister, for joining us.